बिस्मिल्लाहिर्रहमानुर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। बड़ी तैयारी पकड़ ले, आने वाले चंद घंटों बाद बारिशों का बड़ा सिलसिला शुरू हो रहा है। बारिशें, आंधियाँ, यालाबारी किन किन इलाकों में, इसके मुतालिक अपडेट लेकर हाजिर हूँ। साथ में चैनल को सब्सक्राइब और वीडियो को लाइक कर दीजिए, बहुत शुक्रिया। नाजरीन, मौजूदा मौसम की सूरत-हाल और आने वाले चंद घंटों बाद कहां कहां पर बारिशों का इम्कान, इस रिपोर्ट पर एक नज़र डालते हैं। मौजूदा मौसम की ताज़ा तरीन सूरत-हाल के मुताबिक इस वक्त मुल्क भर के बेशतर इलाकों में मौसम खुश्क है। बालाई इलाकों में इस्लामाबाद, रावलपिंडी, कश्मीर, गिलगित बिल्तिस्तान, सोवात, चित्राल, एबटाबाद, मरदान, स्वाबी में मौसम अबरालूद है। चंद मकामात पर गरज चमक के साथ बारिश का सिलसिला जारी। बाकी मुल्क के जनूबी मैदानी वस्ती इलाकों, कराची, हैदराबाद समेत सूबा सिंध के अक्सर इलाकों, चोलिस्तान, रहीम यार खान समेत जनूबी पंजाब, बलूचिस्तान के जनूबी साहिली पट्टी पर धूप की शिद्दत तेज़ और मौसम शदीद गर्म है। दर्जे हरारत 42 डिग्री सेंटीग्रेड से तजावीज़ कर गया। आने वाले चंद घंटों के दौरान गरज चमक के तूफ़ान मुल्क के मुख्तलिफ इलाकों में बारिश की सूरत-हाल कर सकते हैं, जिसके बाद इस्लामाबाद, लाहौर, रावलपिंडी, मरी, खिताई पोठोहार, गुजरात, सियालकोट, शेखपुरा, फैसलाबाद, भूरीवाला, साहिवाल और गिरदोना में गरज चमक के साथ मूसलाधार बारिश का इम्कान है। तमाम मुल्तान, भावलपुर, भावलनगर, डीजी खान, बखर, लिया, मियांवाली, सरगोदा, गुजरांवाला, चोलिस्तान में सिर्फ चंद मकामात पर बारिश मुमकिन है। बाकी आज सिंध के भी वस्ती मगरबी हिस्सों में ज़बरदस्त गरज चमक वाले बादल बनेंगे, जिससे शाम रात के दौरान खीरथर रेंज, हैदराबाद, जामशोरो, नूरियाबाद, सेवन शरीफ, दादू के चंद मकामात पर अच्छी बारिश का इम्कान है। जबकि खैबर पख्तूनख्वा और बालाई शुमाली बलूचिस्तान के भी इक्का दुक्का मकामात पर बारिश का इम्कान है। कश्मीर, गिलगित बिल्तिस्तान में मौसम अबरालूद रहने के साथ बारिश का इम्कान है। मज़ीद लाइटनिंग, थंडरस्टॉर्म, बारिशों के मुतालिक मौसम का हाल जानने के लिए हमारा चैनल सब्सक्राइब और वीडियो को लाइक कर दीजिए, बहुत शुक्रिया।